decir. ऐसा है कि वी स्टार्टेड दिस इंस्टीट्यूट 11 इयर्स बैक एंड माय डॉटर जॉइंड इन 4 इयर्स बैक एंड शी इज एमबीए ग्रेजुएट. आई एम फ्रॉम टेक्सटाइल बैकग्राउंड एंड वी हैव अ वेरी गुड रैपो विद ईच अदर एंड वी रियलाइज दैट टुगेदर वी कैन डू वंडर्स फॉर द स्टूडेंट्स. सो दैट्स द रीजन द फादर डॉटर्स कॉम्बिनेशन वर्क्स वेरी वेल फॉर अस. एनएफडी बांद्रा कार इज नाउ 11 इयर्स ओल्ड. दिस इज आवर 8th फैशन शो. And today we have chosen the theme occasion and fashion, whereby we have taken fashion from across the globe so that students are able to study the culture around the world, understand it and make garments suitable for us that we can show it on the RAM today. So that's the special feature of today. Students have worked hard since the past 6 months for this show, and they have put in a lot of hard work, made be in research or the garment sourcing, the fabric sourcing, and also the presentations, the write-ups, etc. So it's been a hard work which has been, matlab 6 mahino ka ye kaam, 6 months this has been there. And regarding the jury, of course we have very eminent jury today. From various backgrounds, business background as well as from the fashion background. So we are very happy to welcome them today. मुझे लगता है we have 15 lines और 15 line, all 15 lines are different. And as I said, right from Germany's Oktoberfest to Italian Venice Carnival to Las Vegas show, then we have Greek Sotera, then we have Hawaiian Beach, then we have Indian Karwa Chauth as well as Gandhi. So we have taken themes from around the world, and all garments, I cannot pick on one line, all garments have come fantabulous. Yes, fashion is progress very gradually. Now Indian designers are known all around the world. They are respected as equally as international designers. All our designers like Rahul Mishra and others, they are walking international, they are doing international shows. So we have to prepare our students so that they are in 10 years time fit enough to go and take part in international exhibitions. Hence, I think even Modiji says that young talent should be nurtured, and we are exactly doing that in our institute. Nisha, what do you have to say about fashion as he said has gradually come up in our country, and today it is an essential part of every single youth's culture, etc. Fashion has become such an integral part of our day-to-day life. Every day, whatever we dress, whatever we do, it's some way or the other related with fashion. And Modi ji also, he has encouraged the youth so much, that fashion, I feel, now will progress even more under his reign. So I would say make in India and make name abroad. Thank you.
एक्चुअली मैं BND मतलब भरत एंड डोरिस मेकअप ब्रांड है हम लोग. मेकअप ब्रांड जो है एक जो इधर का जो मैं अभी शो जज कर रही हूँ उसके साथ में कंप्लीट जाता है क्योंकि डिज़ाइनर्स के कपड़े और मेकअप और हेयर जो होता है एक यूनिफॉर्म होता है. तो ये सब चीज़ करने में मुझे बड़ा मज़ा आता है क्योंकि जो स्टूडेंट्स है उन लोगों के जो क्रिएशन होता है वो देख के मुझे खुद सीखने के लिए मिलता है कि अभी इनके साथ में हमको क्या लुक करना चाहिए. कोई भी फैशन शो के लिए मैं अगर देखती हूँ तो पहले मैं ये देखती हूँ कि आउटफिट क्या है, किस तरीके के ड्रेस को डिज़ाइन किया गया है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग हेयर मेकअप करते हैं. एक्चुअली स्टूडेंट से देखा जाए तो आजकल काफ़ी कंपटीशन इज़ वेरी टफ. ऐसा लगता है कि मैंने काफ़ी बड़े बड़े डिज़ाइनर्स के साथ काम किया मगर जब स्टूडेंट्स के साथ काम करती हूँ तो बड़ा टफ लगता है क्योंकि पता नहीं चलता कि कौन कैसा है और एक से एक वो लोग डिज़ाइन करते हैं. मेरा स्टाइल मंत्रा जो पहना वो अपना स्टाइल है और मैं कभी भी कोई भी स्टाइल ऐसे किसी को देख के पिकअप नहीं करती. मेरा खुद का अपना स्टाइल होता है जो मैं सोचती हूँ अगर आप कंफर्टेबल है कोई भी चीज़ को पहनने में और आपको लगता है कि आप बहुत अच्छे लग रहे हो तो मेरा वो मंत्र है. मैं कभी किसी को पूछती नहीं हूँ कि मैं क्या पहनूँ और मैं कैसी लग रही हूँ. मेरा मन बोलता है मैं अच्छी लग रही हूँ, कॉन्फिडेंस है, तो दैट इज़ द स्टाइल. थैंक यू सो मच. I think it's an honor for me to be mentoring these students because I've seen their designs, I have seen their show because I was mentoring them, so I've kind of gone to their institute and seen the work that they were doing, and it is fantastic because I think again, like I said, fashion is something that is, it's an art. So you learn every day to day, there are new things that come up, and looking at their collection, I feel that they've done a stunning job, and they're very great. Have you been a mentor with Anna Vivantra? Like I said, I loved their collection. Yes, because it's their first show, they're a little nervous, and they've you know, they've done their best, and yeah, I kind of, not in mentoring them, I kind of made a little bit changes according to what I thought was supposed to be made, and the collection looks fabulous, and I really feel that they do a very great job at INIFT Bandra, and the teachers here also, when I met them, when I spoke to them, I think I'm looking forward to this show because I'm looking forward to this entire new collection. All the bright colors, everything very magical. So yeah, I think that's what vibrance means to me. Yes, I'm starting my second flagship store by this month, actually June, in the next 20 days. So I'm really, really, really looking forward to it, and a couple of shows coming off. So yeah. Keep having passion for your passion. Keep having passion for passion, and do not give up. There is a lot of work in the industry waiting for you. See, judging always is a beautiful concept. Also, it's a little terrible one because somebody has to lose, somebody has to win. And as you said about education, see, everything goes with education. It is a hand-in-hand situation. Whether you talk about any field today, education is the core. See, it requires a lot of efforts to put up a show. Putting up a show is not a joke, and students doing it is all the more difficult. They have really done up
too well. They have been doing it quite some time now. And trust me, the way they are grooming up, the way they are coming up, it sounds really great. And I really wish to see them still flying high in the years to come. See, judging, it's basically always felt, it's also believed. It's not only about beauty. It's about everything. How you carry yourself, how do you really take it forward, the debating or the question and answers, whatever. It's a complete package. Those days are gone when beauty was the only thought behind it. Trust me, I really fail to understand why those days, when you go back to your old days, why only beauty was the thought which always had in people had in mind. Things have changed and things will further change in the years to come. They are doing a great work. Keep doing it. Keep rocking. And really ensure that you take these levels further high. Thank you so much. Yes. So today I'm at the fashion show of INIFD and I'm looking forward to it. So I was here last year also as a judge and I'm sure this year's collections are going to be much better than last year. So I'm looking forward to seeing them. I like being a part of all the colleges, the annual events of the colleges, and I like mentoring the students for their collections. So I'm a part of about 13 colleges because I think as a designer, the industry has given us so much. When I started my career, I never thought I would reach here. So the best way to give it back to the industry is through being connected to the young students and the young designers of today. Yes, fashion is constantly evolving and that's why it's fashion. But what is interesting is that India today is becoming a very global. So if you look at the past, it's a very good question you've asked. If you look at the past, India was known only for ethnic wear. And then India became known for, fusion wear, that there's Indo-Western, there's a little bit of India, a little bit of Western. And today India is completely global because I think there's so much of traveling that is happening and there is so much of globalization with the internet and the television that today the colors, earlier it used to be that the colors were there in the West and then they came to India. Today they're there at the same time. And even the silhouettes, dresses have become a staple. For every woman, today gowns have become a staple. It wasn't the case long back. So I think that fashion has come a long way and I think that it is constantly evolving and it's in a very good place today. Thank you, ma'am. Thank you. Hello. ओकेजन विद फैशन इज वेरी मच इन बिकॉज आपको किसी भी ओकेजन के लिए उस हिसाब से ड्रेस होना पड़ता है सो आई थिंक इट्स अ वेरी सूटेबल थिंग फॉर अ फैशन दैट ओकेजन फैशन सो आई एम वेरी एक्साइटेड टू सी इट सी इट डिपेंड्स सेम थिंग लाइक ओकेजन
सो अगर ओकेजन जैसा है उस हिसाब से ड्रेसअप होते हैं, एंड डेफिनेटली अगर आफ्टरनून या इवनिंग्स में हो तो आप प्रेफर करते हो कि थोड़ा लाइटर शेड्स या फिर कॉटन में आप पहने, या फिर इवनिंग्स हो तो ऑब्वियसली इफ यू गोइंग फॉर अ पार्टी तो ड्रेस थोड़ा डिफरेंट हो ही जाता है, बट या मोर ऑफ कॉटन इन समर्स मेक्स यू फील इवन मोर कूल. जो बड़े बड़े डिजाइनर हैं एक्चुअली वो स्टेज से गुजर के ही डिजाइनर्स बने बड़े, सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप एंड आई एम ग्लैड आई एम हियर बिकॉज यू कैन सी लॉट ऑफ क्रिएटिविटी एंड लॉट ऑफ इनोवेशंस इन देम. यस आई वुड लाइक टू विश देम ऑल द वेरी बेस्ट एंड आई विश, क्योंकि मुझे बहुत डिफरेंट स्टाइल इनोवेटिव स्टाइल्स बहुत अच्छे लगते हैं एंड आई विश कि ये लोग बहुत अच्छे अच्छे डिफरेंट इनोवेटिव स्टाइल्स बनाए सो दैट वी कैन वेयर देम. Right. Actually, yes, I do design at times combinations dresses, but it inspires me according to the occasion. Like, मुझे लगता है कि you know इस color को मुझे use करना चाहिए, इस तरीके से use करना चाहिए. So yeah, somewhere I think मैं खुद थोड़ा बहुत styling कर लेती हूँ. Thank you.
हिंदी में करें ना। ये इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फैशन डिज़ाइनिंग का इवेंट है बच्चों का, और मुझे बड़ा अच्छा लगा कि आजकल जो यूथ है दे आर वेरी क्रिएटिव एंड सिंस फैशन इज़ आल्सो पार्ट ऑफ लाइफ एंड सिंस सभी यहाँ पे बच्चे हैं यूथ हैं, तो मुझे लगा कि एक फिल्म है जो जो हमारी जो नई जनरेशन है जिनको वो बहुत स्मार्ट है, नई जनरेशन बहुत स्मार्ट है, और ऐसी जनरेशन के पास आप जब इस तरह की फिल्म लेकर के आते हैं तो मैं चाहता था कि वो फिल्म उन तक पहुँचे, हमारी नई जनरेशन तक पहुँचे, मिस्टर नकपुर हाजिर हो, क्योंकि वो जज करें और उसके बाद देखने जाएं, क्योंकि जो नई जनरेशन है यही डिसाइड करती है कि कौन सी फिल्म चलेगी कौन सी नहीं चलेगी, तो उनके वो लोग जो काम कर रहे हैं उसको भी देखने आए और साथ साथ उनको हम बताने भी आए कि आपको मिस्टर नकपुर हाजिर हो क्यों देखनी चाहिए। ट्रेलर लॉन्च होने से पहले मैं बहुत डरा हुआ था क्योंकि सब्जेक्ट बहुत बोल्ड था और बिल्कुल अनयूजुअल सब्जेक्ट था, और जब मैं फिल्म बना रहा था जिस वक्त फिल्म की मेकिंग चल रही थी उससे पहले जब स्क्रिप्ट काफ़ी लोगों से जब शेयर की उस वक्त भी काफ़ी लोगों ने कहा कि यार ये कैसे आप कर रहे हो, और जब फिल्म को लेकर के हम अलग अलग स्टूडियोज़ में जा रहे थे तब भी बात हुई यार इस सब्जेक्ट पर आपने कैसे काम किया, तो वाकई में बहुत डरा हुआ था मुझे, वाकई में मैं झूठ नहीं कहूँगा, मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी जिस तरह का रिस्पांस ट्रेलर को लेकर मिला, वो बहुत ही माइंड ब्लोइंग रिस्पांस था, और अब सब कुछ अच्छा है तो अच्छा है, बहुत ही कमाल का रिस्पांस है, क्योंकि जब ट्रेलर आया था उसके दो घंटे के अंदर ही करीब 50,000 1,00,000 के आसपास व्यूज़ उसमें हो गए थे, और शाम तक आते आते मधुर भंडारकर से लेकर के प्रकाश झा, बच्चन साहब, राजकुमार हिरानी, अनुपम खेर, आयुष्मान खुराना, जब जो इंडस्ट्री में इतने साल से हैं, 25 साल से 40 साल से बच्चन साहब, हिरानी जी जो सबसे सेंसिबल सिनेमा के डायरेक्टर माने जाते हैं, अच्छे फिल्मकार माने जाते हैं, जब ऐसे लोग आपकी फिल्म को या आपके ट्रेलर को सपोर्ट करते हैं, ओपनली सपोर्ट करते हैं, तो उसके मायने बदल जाते हैं, तो मुझे सच में उम्मीद नहीं थी कि एक न्यू कमर जिसने सिर्फ 20-22 साल सिर्फ न्यूज़ में काम किया, कभी कोई फिल्म नहीं बनाई, किसी तरह का फिल्म का कोई एक्सपीरियंस नहीं है, ऐसे व्यक्ति कोई फिल्म बनाता है और इंडस्ट्री के लोग और जो कि जिनकी बड़ी रिस्पेक्ट है इंडस्ट्री में, ऐसे लोग जब आपके काम को हाथों हाथ लेते हैं तो उससे बड़ा मुझे लगा कि जब इन सब लोगों ने तारीफ की तो मुझे लगा कि फिल्म का जो हो ना हो लेकिन ऑस्कर तो मिल गया। देखिए मैंने जैसे कहा कि जो स्टूडेंट्स हैं ये सब कुछ तय करते हैं आज की तारीख में, इनके हाथ में मोबाइल है, मोबाइल स्मार्टफोन्स हैं इनके हाथ में और ये सब कुछ तय करते हैं, तो यूथ जो है बहुत समझदार है आज का, बहुत ज़्यादा अवेयर है, उसको बहुत सारी चीज़ें पता है, फेसबुक ट्विटर ऐप्स तमाम तरह के ऐप्स में वो हमेशा एक्टिव रहता है, तो और उनकी जो फैशन जो उन लोगों ने डिज़ाइंस किए उनको हम देखने आए हैं, किस तरह के इनोवेशन उनके वो देखने आए हैं, साथ ही साथ हम उनको ये बताने आए समझाने आए हैं कि मिस तनकपुर हाजिर हो आपको क्यों देखनी चाहिए। थैंक यू सो मच। सर यहाँ पे सेंटर बड़ो भी लोग सेंटर सर यहाँ पे
Can we do one thing? Are we supposed to do the interview there? Can we do it? Oh, अच्छा. Okay, sorry. हाँ, sorry. फैशन शो है और सारी सतनकपुर हाजिर हो भी रहे थे, इसलिए तैयार है. क्या कुछ कहना चाहेंगे इसमें? मैं ये कहना चाहूँगी कि मिस कनकपुर तो हाजिर है, मैं यहाँ आई हूँ इन लोगों को न्योता देने के लिए. आप बिल्कुल हाजिर होइएगा क्योंकि हमारी फिल्म रिलीज़ हो रही है 26 जून 2015 को और बहुत ही ज़्यादा खुशी है मुझे कि मैं एक ऐसे डायरेक्टर के साथ काम कर सकी जो बहुत ही टैलेंटेड है. और मुझे बड़ा मज़ा आया फिल्म करते वक्त. जब आपने प्रोमोज देखे होंगे तो आपको डेफिनेटली उत्सुकता भी होगी और एक क्यूरियोसिटी भी होगी कि ये क्या है फिल्म. तो आई एम होपिंग एंड टेलिंग ऑल ऑफ यू ब्यूटिफुल पीपल, आप ज़रूर जाए फिल्म देखे. रियल लाइफ इवेंट से कहीं ना कहीं इंस्पायर्ड है एंड मैं चाहूँगी कि जो व्यंग होता है, सटायर होता है हमारे देश में, पोलिटिकल सिचुएशन जो है, क्योंकि ये पोलिटिकल सटायर है, इसमें ड्रामा है, रोमांस है, कॉमेडी है, सब कुछ है. आई थिंक कि आपको बहुत एंटरटेन करेगी इन अ वेरी रियल फॉर्मेट. ये फिल्म एक जैसे मैंने कहा कि रियल लाइफ इवेंट पे आधारित है और मैं ज़्यादा नहीं कहूँगी, अगर आप प्रोमो देखते हैं तो आपको समझ में तो कहीं ना कहीं आ ही जाता है. फिल्म देखेंगे ज़रूर और मुझे लगता है कि लोग एक बार नहीं दो बार देखेंगे. कहानी कुछ ऐसी है जो आपको डेफिनेटली सोचने में तो मजबूर करेगी मगर वापस फिर से दोबारा देखने में भी मजबूर करने वाली है. सबसे पहले आपको ऑफर किया गया था ये फिल्म, तो क्या रिएक्शन था आपको? हाँ, मैं हमेशा कहती हूँ कि आई विश मैं मिस तनकपुर होती. और मैंने कहा तनकपुर कौन है, जब पता लगा तनकपुर कौन है मैंने कहा ओ गॉड आई एम जेलस. तो मैंने सबसे पहले वही कहा, मैं बहुत अभी भी बहुत जेलस हूँ मिस तनकपुर के साथ. तो आई थिंक मैं हमेशा यही कहती हूँ, बड़ी जलन होती है उसको देख के. वैसे भी टू फीमेल्स उनकी बड़ी प्रॉब्लम होती है तो ऐसा हम सुनते हैं, जबकि ऐसे कभी पहले हुआ नहीं है बट इस बार तो हुआ है मेरे साथ. इनफैक्ट मेरे कुछ सीन्स है मिस तनकपुर में जो स्पेशली हमारी जो मिस तनकपुर है उसके साथ, तो कुछ पहले लगता था कि शायद कुछ सीन्स जो हैं वो हो ना पाए, बट आई थिंक शी इज़ अ सुपर स्टार एंड शी इज़ एन एक्टर, शी इज़ अ बॉर्न एक्टर. सो आई थिंक बड़ा मज़ा आया मुझे वो सब सीन्स करते हुए और आप लोग जब देखेंगे समझ जाएंगे मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ. मैं ये कहना चाहूँगी दैट आप बिल्कुल हाज़िर रहिए 26 जून 2015 को, मिस तनकपुर हाज़िर देखें और मैं आपको यकीन के साथ कह सकती हूँ कि आपको ये फिल्म पसंद आएगी. थैंक यू.